आज का भाटिया को तो आप जानते ही होंगे। नहीं, अरे वही वो डम्फर। ऐसा मैं नहीं कर रहा हूँ, ऐसा एल्विस भाई अपने रोस्ट वीडियो में आज का भाटिया को रोस्ट किया था। 3 जने आए, हम 4 जने आए, एक आप, एक करप, एक मैं और एक आशिका वाटी डम्फर। हमारा डम्फर आया हमारे साथ। तो एल्विस के रोस्ट करने से पहले आज का भाटिया कुछ इस तरह दिखती थी। तो दोस्तों कोई इसे रोस्ट क्यों ना करे, डम्फर जैसे शरीर लेके बेजुबानों पर किस तरह से बैठी है, ऊपर से एक और मेमने को बैठा रखी है। आज का भाटिया तो शुक्र मना कि तुझे एल्विस ने रोस्ट किया और डम्फर से इतना बुरा लगा कि तू अपना 14 किलो वजन लूज कर डाली। सोशल मीडिया स्टार और टीवी एक्ट्रेस आशिका भाटिया ने 1 साल में अपना कई किलो वजन घटा लिया है। तो मैं इस सोच में पड़ा हूँ कि गलती से अगर एल्विस ने इसे दोबारा से रोस्ट किया तो आज का भाटिया कुछ इस तरह से दिखने लगेगी। मुझे अपने घर जाना है। तो गाइस, नो हेट फॉर एनीवन, ओनली फॉर एंटरटेनमेंट पर्पस। डू लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट।